हेलो फ्रेंड्स, दिस इज़ रोशन एंड यू आर वाचिंग रोशन टेक्स हिंदी यूट्यूब चैनल। आज हम इस वीडियो में ज़ेब्रॉनिक्स 9000 प्रो का डॉल्बी डिजिटल ऑडियो टेस्ट करने वाले हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में आपको ज़ेब्रॉनिक्स 9000 प्रो का डॉल्बी डिजिटल वाला ऑडियो सुनने को मिलने वाला है। तो दोस्तों, मैंने मेरे इस साउंड बार सिस्टम को मेरे स्मार्ट टीवी के साथ कनेक्ट कर लिया है। HDMI ARC केबल के थ्रू मैंने कनेक्ट किया है। डॉल्बी डिजिटल का ऑडियो सुनने के लिए HDMI ARC केबल का इस्तेमाल करना पड़ता है, क्योंकि HDMI केबल डॉल्बी डिजिटल के सिग्नल को पास थ्रू करती है, क्योंकि HDMI केबल हाई क्वालिटी का सिग्नल साउंड बार में पास करती है और उसके बाद आपको हाई क्वालिटी का ऑडियो सुनने को मिलता है। तो दोस्तों, इस वीडियो से आपको एक आइडिया लगने वाला है कि ज़ेब्रॉनिक्स 9000 प्रो से डॉल्बी डिजिटल का ऑडियो कैसा सुनने को मिलता है। तो बिना किसी टाइम को वेस्ट ना करते हुए आज की हमारी ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे इस चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर दो। और अभी तक आपने ज़ेब्रॉनिक्स 9000 प्रो का अनबॉक्सिंग वीडियो नहीं देखा है तो मैंने आई बटन पे लिंक दे दी है, वहाँ पे जाके उसको क्लिक कर सकते हो और उस वीडियो को देख सकते हो। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हो, ये है मेरा सोनी का स्मार्ट टीवी। तो दोस्तों, काफ़ी पुराना स्मार्ट टीवी है ये स्मार्ट टीवी डॉल्बी डिजिटल ऑडियो को सपोर्ट करता है। और दोस्तों, मैंने डॉल्बी डिजिटल की 4 वीडियोस डाउनलोड की है। तो दोस्तों, डॉल्बी डिजिटल फॉर्मेट वाली ये वीडियो है। इन वीडियो से आपको डॉल्बी डिजिटल का ऑडियो सुनने को मिलने वाला है। तो दोस्तों, मैंने मेरा ये स्मार्ट टीवी है ना, इसको इस साउंड बार के साथ कनेक्ट कर लिया है। तो दोस्तों, मैंने ये साउंड बार आप देख सकते हो, यहाँ पे HDMI केबल है, HDMI केबल के थ्रू कनेक्ट किया है। और दोस्तों, यहाँ पे हमें कनेक्टिविटी पोर्ट्स देखने को मिल जाते हैं। HDMI केबल के थ्रू मैंने इसको कनेक्ट किया है और ऑप्टिकल का भी केबल मैंने कनेक्ट किया है, बट ऑप्टिकल के थ्रू यहाँ पे मुझे ऑडियो सुनने को नहीं मिली है। ऑप्टिकल के थ्रू मैंने इस सेटअप बॉक्स को कनेक्ट किया था पिछले टाइम, तब मैंने डॉल्बी डिजिटल का ऑडियो सुना था। बट दोस्तों, उसके बाद मैं आपको इस सेटअप बॉक्स से भी आपको सुनाने वाला हूँ डॉल्बी डिजिटल का ऑडियो कैसा सुनने को मिलता है, क्योंकि ये जो सेटअप बॉक्स है मेरे पास, ये HD सेटअप बॉक्स है, डिश का HD सेटअप बॉक्स। इसमें आपको डॉल्बी डिजिटल के काफ़ी सारे कंटेंट देखने को मिलते हैं। तो दोस्तों, वो भी मैं आपको सुनाने वाला हूँ। मैंने इस सेटअप बॉक्स को HDMI ARC के थ्रू इस स्मार्ट टीवी के साथ कनेक्ट किया हुआ है। उसके बाद मैं आपको इसका भी साउंड क्वालिटी सुनाने वाला हूँ। सबसे पहले अभी हमारा ये साउंड बार जो है ना, इसका साउंड क्वालिटी मैं आपको सुनाने वाला हूँ अभी, डॉल्बी डिजिटल का ऑडियो कैसा सुनने को मिलता है। तो अभी हम फटाफट से डॉल्बी डिजिटल के कंटेंट प्ले करते हैं और मैं आपको अभी क्वालिटी सुनाता हूँ, ठीक है। तो अभी मैं इसको ट्राइपॉड के साथ यहाँ पे सेटअप कर देता हूँ और आपको सुनने को मिलेगा ऑडियो कैसा सुनने को मिलता है, ठीक है।
अभी हम डिश टीवी का HD सेट टॉप बॉक्स का ऑडियो सुनने वाले हैं। डॉल्बी डिजिटल का ऑडियो कैसा सुनने को मिलता है डिश टीवी के HD सेट टॉप बॉक्स से, वो अभी हम सुनने वाले हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने HD का सब्सक्रिप्शन लिया है, काफ़ी सारे HD चैनल्स है मेरे पास। तो अभी मैं आपको एक एक करके प्ले करके दिखाने वाला हूँ कि ऑडियो क्वालिटी कैसी सुनने को मिलती है। तो गाइज़ अभी मैंने सोनी मैक्स सेट मैक्स मैंने चलाया है, तो अभी आपको ऑडियो सुनने को मिलेगी। अब उनके इशारे में तेरा टुकड़ा टुकड़ा कर डाले, समझा? रणवीर, तेरी जिम्मेवारी पर ये लोग जमा हुए थे। आपस में गद्दारी करेंगा तो लंबी रेस का घोड़ा नहीं बन पाएगा, समझ रहा है? क्या रहा गवर्नमेंट? अपन अंदर से खोखले हो गए थे। क्या तब देखे तेरे को समझेगा नहीं, और खाई क्या है तेरे को? अगले इलेक्शन तक अपन सेटिंग करेगा ना। हाँ, एक साल से हम लोग इधर तबलीग में मच्छर लोग ने काट काट के ध्वजा डाली है। बाहर तुम लोग इधर आराम से पैर पसार के चिकन मटन दारू पी रहे, वो भी सरकारी वाले। हम लोग बाहर निकल क्या तुम्हें की तरह एक बात का अड्डा मार रहा है? आजकल गरीबी इतनी है कि में गेम बजा डालता है और ऊपर से कॉलर ऊपर करके बोलता है। अपन के मैटर में बोलना उनमें। यह है रुद्रा, राजन का छोटा भाई। उस दिन अपन का भाई मारा गया, फिर भी अपन ने सबर का घुट पिया। तो अपन चाहता है कि तुम लोग अंगूर के गुच्छे की तरह मिलजुल के रहो। ए संदिल, इनकी बेल करा दे। पूरा छूटने के बाद कोई पंगा नहीं। हम नहीं मांगे थे सर। ये नॉर्मल ऑडियो है। अभी मैं डॉल्बी डिजिटल में स्विच करता हूँ और आपको डिफरेंस पता चल जाएगा। हमने रात तक वेट किया। मुझे पता था कि किडनैपिंग के केसेस में पुलिस रैंसम के बैग के साथ फोन भी भेजती है ताकि फोन से GPS ट्रेस कर सके, इसलिए हमने बस वहां से पैसे उठाए। और हम भी टॉप 10 में आना ये नॉर्मल ऑडियो है। इसलिए हमने 10 अभी मैं फिर से डॉल्बी डिजिटल में स्विच करता हूँ और आपको साउंड का आइडिया भी लग जाएगा कि डॉल्बी डिजिटल का ऑडियो क्वालिटी कैसा होता है और साउंड क्वालिटी कैसा सुनने को मिलता है, उसका आइडिया आपको अभी लग जाएगा। हाँ भाई, सेवा का इनाम तो बनता ही है। लो, तुम भी लो। एक और तुम भी लो। जाओ मजे करो। मजे तो तब होंगे जब हमें 10-10 लाख रुपए मिलेंगे। 10